तो ये गाड़ी है, स्टार्ट नहीं हो रहा है। पेट्रोल है, ये इसका स्पेयर टैंक है और ये इसका मेन टैंक है। ये खोलो, इसका स्पार्क चेक करेंगे। खोलो, कोई भी खोलो। दूसरा भी खोलो। सबसे पहले स्पार्क देखेंगे। ये तो ये लेके हो, ये खुला नहीं है पेट्रोल का। हाँ, देखते हैं। हाँ, टेस्टर लेके, टेस्टर। चलो मार। बस स्पार्क बराबर है। मार स्पार्क। मार। ओके। तो अभी हमने इसका स्पार्क चेक किया, बिल्कुल सही आ रहा है। अभी इसका फ्यूल चेक करेंगे, फ्यूल प्रेशर। ये खोलो। सल्प मार। तो दूसरा स्पेयर टैंक चालू कर। हाँ, ओके। तो गाइस, इसमें पेट्रोल का मसला है। इसको चेक करेंगे, इलेक्ट्रिक प्रॉब्लम है या कोई दूसरा इसमें इशू है, तो चेक करते हैं। तो इसका जो फ्यूल पंप का रिले है उसका लोकेशन अभी हम आपको बताएंगे। ये लेफ़्ट साइड पीछे डिग्गी की तरफ ये फ्यूल पंप का रिले का लोकेशन है। और ये इसका वायर है, 5 पिन रिले है। ये रिले है 5 पिन फ्यूल पंप रिले। तो ये इसका लोकेशन है। हमें हम रिले से चेक करेंगे फ्यूल पंप का अंदर मसला है या कुछ इलेक्ट्रिक प्रॉब्लम है।
इस रिले को अभी खोल दिया। इसमें टोटल 5 वायर है। इसके जो पिन नंबर 1 है ये, इसमें पॉजिटिव नहीं आ रहा है। अब इसको चेक करते कि यह कहाँ के ऊपर मसला है। जब पिन नंबर 1 को हम पॉजिटिव देते हैं तो पूरा सिस्टम पेट्रोल का चालू हो जाता है। अभी देखते हैं। ये एक इधर बोनेट के अंदर यहाँ ये फ्यूज बॉक्स है, इसके साथ ये एक मेन रिले लगा हुआ है ये कोने में ABS के साथ। बिल्कुल ये देखो, ये रिले बिल्कुल जल गया है, इसमें पानी गया है, ऐसा गिरा हुआ पड़ा था। और ये इसका कवर है, ये कवर है, तो इसमें मसला था। तो इसमें तकरीबन ये 3 रिले इसको कंट्रोल करते हैं। मेन रिले इसका ये है, यहाँ के ऊपर ABS के साथ। पीछे भी वो रिले है, वो सिर्फ फ्यूल पंप को कन्वर्ट करता है। मेन से सब टैंक में फ्यूल पंप को कन्वर्ट करता है। और ये इसका मेन रिले इधर है। अब हम इसको खोलेंगे, साफ़ करेंगे और चेक करेंगे कि गाड़ी स्टार्ट होता है कि नहीं। तो दोस्तों, गाड़ी अभी स्टार्ट है। तो इसका प्रॉब्लम ये था, इसमें 3 रिले आता है फ्यूल पंप का। ये एक ABS के साथ है, इसमें मसला था। ये ABS के साथ रिले है, 10 मिलीमीटर बोल्ट लगा हुआ है इसके ऊपर। 2 रिले ड्राइवर साइड रंग, तो मैं आपको लोगों को लोकेशन बता चुका हूँ, वहाँ पर है।